अभी कुछ टाइम पहले ही हमने एक और रील बनाई थी वर्टाइगो के ऊपर, चक्कर के ऊपर। अभी चक्कर बहुत डिफरेंट मोडेलिटीज़ के साथ होते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था। उस मेडिसिन के अंदर हमने देखा था कि लेफ़्ट साइड एग्रीवेशन थी। अभी हम एक और मेडिसिन आज डिस्कस करेंगे जिसके अंदर पेशेंट वाइल लाइंग डाउन कंप्लेन करता है कि मुझे चक्कर आता है, और वो किसी भी मूवमेंट में अपना हेड जो है मूव नहीं कर पाता है। उसको अपना हेड बिल्कुल स्ट्रेट रखना होता है, और वो स्ट्रेट रखता है तो ही रिलीफ रहता है। किसी साइड भी थोड़ा बहुत मूव करने से उसको कंप्लेन बढ़ जाती है। चलिए ये मेडिसिन देखते हैं। देखिए जहाँ लिखा है वर्टाइगो स्पेशली व्हेन लाइंग डाउन एंड टर्निंग इन बेड। स्पेशली कब? जब पेशेंट लेट जाता है और टर्न लेना होता है, मतलब करवट बदल रहा होता है, लेफ्ट करवट जाए, राइट करवट, या फिर थोड़ा बहुत मूव करे तो उसको चक्कर आना शुरू हो जाता है। मूविंग द हेड स्लाइटली और इवन द आईज, मतलब इतना सा भी मूवमेंट उसको चक्कर लगा देता है। तो बहुत ऐसे टाइम पे बहुत पेशेंट बोलते हैं कि सर मैं बिल्कुल रुक जाता हूँ तो ही ठीक रहता हूँ, अदरवाइज अगर मैं थोड़ा भी हिला तो मुझे चक्कर फिर से आने शुरू हो जाते हैं। मस्ट कीप हेड परफेक्टली स्टिल। मेंशन्ड है कि पेशेंट परफेक्टली स्टिल फेज में रहेगा तो ही रिलीफ रहेगा, और ऐसे पेशेंट होते हैं। स्पेशली क्या लिखा है उन्होंने? स्पेशली ऑफ ओल्ड पीपल विद ओवेरियन एंड यूट्राइन कंप्लेन। ये वो मेडिसिन है जो क्लाइमेट्रिक एजेस में, मीनोपोज के एजेस में बहुत अच्छा काम करती है, ओल्ड एज पेशेंट्स में बहुत अच्छा काम करती है। तो अगर आपकी एज ज़्यादा है, आपको लेटने से चक्कर आते हैं और आप उस टाइम हिले तो आपको लगता है बहुत ज़्यादा चक्कर आ जाएंगे, ऐसी मेडिसिन होम्योपैथी में अवेलेबल है। अगर आपको कोई कंप्लेन है तो आप हमें कंसल्ट करें, या अपने किसी भी नियर बाय होम्योपैथिक फिजिशियन से मिलें, उन्हें अपने सिम्टम्स बताएं, आपको ठीक किया जा सकता है होम्योपैथी से। टेक केयर।